हेलो दोस्तों, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ मॉन्टिकोप टैबलेट, लर्किन टैबलेट के बारे में, जो कि एलर्जी, किसी भी प्रकार की खुजली, नाक बहना, सर्दी के लिए बहुत ही उत्तम दवाओं का कॉम्बिनेशन है। इसमें अपन को लेना पड़ता है मॉन्टिकोप टैबलेट, जिसमें कि मॉन्टिलुकास्ट और लीवोसेट्रिजिन की कॉम्बिनेशन में आती है। और इसके साथ आपको लेना है एलर्केम 4 टैबलेट, जिसमें कि बीटामिथासोन 1 mg होता है। इन दोनों की एक एक टैबलेट दोनों स्ट्रिप में से आपको खाना है, जिससे कि आपकी सर्दी, जुकाम, शरीर में खुजली होना, शीत मसना इत्यादि में बहुत ही लाजवाब फ़ायदा मिलेगा आप लोगों को। धन्यवाद।